हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे न्यू ब्लॉग में। तो गाइस बहुत काफ़ी दिनों बाद मैं फिर से ब्लॉगिंग स्टार्ट किया मैंने, और बीच में मैं थोड़ा बिजी हो गया था, तो जिस वजह से मैंने ब्लॉगिंग कर नहीं पाया। तो आज फिर से आज है लोहड़ी, और मैं आपको दिखाऊंगा लोहड़ी हम कैसे मनाते हैं। और बाहर मैं फ़िलहाल अभी पनीर रोस्ट करने वाला हूँ, तो मैं आपको वो दिखाता हूँ। और बाहर लकड़ियाँ वगैरह मेरा भाई तोड़ रहा है, तो चलते हैं वहाँ पे और आग जलाते हैं और करते हैं रोस्ट, पनीर का रोस्ट। और मैं आपको दिखाता हूँ। ये शुरू करते हैं इस ब्लॉग को। तो गाइस ठंड बहुत ही ज़्यादा है, तो मैं बैठा हूँ फ़िलहाल हीटर में। तो थोड़ी देर हीट लेता हूँ मैं हीटर की, और उसके बाद फिर मैं दिखाता हूँ आपको बारबेक्यू ऑन बोन फायर। तो थोड़ा थोड़ा वेट करो, बाहर लकड़ियाँ वगैरह मैं काट रहा हूँ, और थोड़ा बहुत काटने के बाद मैं आपको दिखा। तो गाइस देखिए, मैंने लकड़ियाँ वगैरह इकट्ठी कर ली हैं, और फिलहाल इसको जलाते हैं फटाफट से। और पहले जला के इसको अंदर लेके जाऊँगा, क्योंकि अंदर ही बनाऊँगा मैं, और बाहर नहीं बनाने वाला। तो पहले जलाता हूँ इसको, फिर आप। तो गाइस आग लग चुकी है, और देखिए, और थोड़ा सा इसको फैला लेते हैं आग को। इसमें फिर कोयला डालेंगे, कोयले के बाद करते हैं हम अपना। कोयला भी डालेगा क्या? डाल दे यार, ये ले। कितने टुकड़े करने हैं? जितने हो काला काला हो गया। सब उठा कर डालते हैं। ऊपर डाल दो। हाँ, ऊपर किनारे किनारे डाल, ऊपर न डाल दे यार, उस पर न डालना, लिफाफे पे। लिफाफे पे थोड़ी है वो, लिफाफा चल छोड़ के जलने दे इतना। किनारे किनारे डाल दिया। हाँ, थोड़ा आग पकड़ने तो फिर दूसरे वाले डालेंगे। चूड़ा बाद में डालेंगे ना। ओ यार, ये तो देखियो भाई, ये उड़ने वाला कोयला है यार। यहीं बनाएंगे ना अब इसको। कितना काटेगा भाई? तो बहुत है, थोड़ा बहुत ज़्यादा मतलब काटियो यार। तो फिलहाल हमारा शिमला मिर्च और प्याज हम कटिंग कर रहे हैं, और कट करने के बाद इसको, और ये हमारा पनीर तैयार हो रहा है मसाला डाल के। तो गाइस फिलहाल हमारा पनीर बिल्कुल मसाला लगा कर हमने तैयार कर दिया। अब करते हैं इसको, बनाते हैं। और ये देखिए, जाली लगा दी हमने। डाल भाई, पनीर डाल। तो अब पनीर को डाला जा रहा है, ये देखो। तो एक एक करके हम पनीर को रख रहे हैं इसके ऊपर। कितने पीस है भाई? कितने छोटे छोटे होंगे। ओ यार, इतने बड़े बड़े। एक बार में डाल दो सारे। थोड़े से प्याज और शिमला मिर्च है, वो भी रख देते हैं, और इसको पकाते हैं अच्छे से कोयले पे। यार तो हमारा पनीर तो है, एक चिपक गया इसके ऊपर ही, तो एक साइड से पकाना और बाकी है। तो उल्टा करके पका दे यार, है ना, ऐसे ही। वो यार नीचे मत गिर, पहले इसको उल्टा नीचे से पकानी है अभी। थोड़ा सा पड़ेगा। तो गाइस जब पनीर के स्लाइसेस किए जा रहे हैं, और अब इसको खाया जाएगा। ओलिया क्या लगे हो? सारा मसाला ये ले, पहले मसाला डाल। ओ यार, वो कैसे करेगा फिर? मिलाएगा कैसे उसको? ले भाई, नींबू आ गया है उसमें जैसे। पहले मिला तो ले। हाँ, बस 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 बस, हो गया हो गया। नमक डालू थोड़ा सा। खुल जा सिम सिम। ले भाई नमक।
ले मिला पहले। और डालूं? डला हुआ यार पहले से नमक इसमें। नहीं डाल दे, इतना नमकीन बस। ला भाई हो गया तैयार। कैसा बना? मस्त भाई, मस्त है। जो नींबू है ना खट्टा, अल्टीमेट। मस्त भाई, मजा आ गया खा के, स्वाद आ गया। तो गाइस आज का ब्लॉग हमारा यहीं तक था, तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।